हेलो फ्रेंड्स, आज हम अपने लिए लेके आए हैं नेम ऑफ 20 बर्ड्स इन इंग्लिश एंड हिंदी। प्लीज़ सब्सक्राइब द चैनल। क्रो कौवा, कुकू कोयल, डव फाख्ता, डक बतख, hen मुर्गी, ईगल चील, नाइटिंगेल बुलबुल, आउल उल्लू, ऑस्ट्रिच शुतुरमुर्ग, पेलिकन हवासील, पीकॉक मोर, पिजन कबूतर, पैरट तोता, स्वान हंस, स्पैरो गौरैया चिड़िया, वल्चर गीद, वुडपेकर कठफोड़वा। Thanks for watching the video. So friends, subscribe our channel and press the bell icon.